स्टडी विद श्री। हम लोग टेस्ट सीरीज चला रहे हैं, ये टेस्ट नंबर 45 है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन का डिस्कशन करते हैं एक्सप्लेनेशन के साथ, जो सारे एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन है प्रदेश की न्यायिक राजधानी इलाहाबाद। सेकेंड ऑप्शन है प्रदेश की धार्मिक राजधानी वाराणसी। थर्ड ऑप्शन है प्रदेश का आर्थिक राजधानी गाजियाबाद। फोर्थ ऑप्शन है प्रदेश की प्रशासनिक राजधानी लखनऊ। तो इसमें से गलत बताना है, मतलब सही नहीं है, मतलब गलत है कौन सा। तो ये है आपका प्रदेश का आर्थिक राजधानी गाजियाबाद, ये थर्ड नंबर, ये गलत है। प्रदेश की आर्थिक राजधानी किसको माना जाता है, तो ये माना जाता है कानपुर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गलत युग्म बताइए। फर्स्ट ऑप्शन है समान पक्षी बिहार मैनपुरी। सेकेंड ऑप्शन है लाख बहोशी पक्षी बिहार कन्नौज। थर्ड ऑप्शन है शांडी पक्षी बिहार मथुरा। फोर्थ ऑप्शन है शूर सरोवर पक्षी बिहार आगरा। तो इसमें से गलत युग्म बताना है, तो इसमें से गलत है ये शांडी पक्षी बिहार, ये मथुरा में नहीं, ये हरदोई में है, ये थर्ड ऑप्शन गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ईश्वर चंद विद्यासागर द्वारा चलाए गए सामाजिक सुधार आंदोलनों में से सबसे प्रमुख आंदोलन निम्न में से कौन था। फर्स्ट ऑप्शन है विधवा पुनर्विवाह। सेकेंड ऑप्शन है जाति प्रथा पर रोक। थर्ड ऑप्शन है सती प्रथा पर रोक। फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो ईश्वर चंद विद्यासागर द्वारा चलाए गए सामाजिक सुधार आंदोलनों में से सबसे प्रमुख आंदोलन कौन था, तो ये था आपका विधवा पुनर्विवाह। ये जो है कि फर्स्ट ऑप्शन सही है। देखिए ये विधवा पुनर्विवाह ना 1856 ईस्वी में हिंदू विधवाओं के लिए कानून पास किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अभ्यारण्य या उनकी अवस्थिति का गलत युग्म बताइए। फर्स्ट ऑप्शन है विक्रमशिला गांगे डॉल्फिन अभ्यारण्य बिहार। सेकेंड ऑप्शन है शिमली पील बाघ अभ्यारण्य ओडिशा। थर्ड ऑप्शन है नेलपट्टू पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु। फोर्थ ऑप्शन है पेरियार अभ्यारण्य केरल। तो इसमें से गलत युग्म बताइए, तो गलत युग्म बताना है ये थर्ड ऑप्शन, ये नेलपट्टू पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु नहीं है, ये कहाँ पे है, ये आंध्र प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व में प्रमुख शहर एवं उनका नदी तट पर अवस्थिति का गलत युग्म बताइए। फर्स्ट ऑप्शन है कायरो नील नदी पर। सेकेंड ऑप्शन है मॉन्ट्रियल सेंट लॉरेंस नदी पे। थर्ड ऑप्शन है शंघाई हुआंगपू नदी पे। फोर्थ ऑप्शन है न्यूयॉर्क शीन नदी पे। तो इसमें से गलत युग्म बताना है कि कौन सा सिटी जो है कि किस नदी के तट पे बसा हुआ है। तो ये जो है कि आपका है ये फोर्थ ऑप्शन, ये न्यूयॉर्क जो है कि शीन नदी पे नहीं बसा हुआ है, ये जो है कि हडसन नदी पे बसा हुआ है, ये फोर्थ ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बांध एवं उनसे संबंधित देश का गलत युग्म बताइए। फर्स्ट ऑप्शन है न्यूरेक बांध तजाकिस्तान। सेकेंड ऑप्शन है थ्री गोर्जेस बांध चीन। थर्ड ऑप्शन है हौर बांध संयुक्त राज्य अमेरिका। फोर्थ ऑप्शन है इटाईपू बांध अर्जेंटीना। तो इसमें से गलत युग्म बताना है, तो गलत युग्म कौन सा है, तो ये इटाईपू बांध जो है कि अर्जेंटीना में नहीं है, ये ब्राज़ील एवं पैराग्वे में है, ये जो है कि फोर्थ ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र एवं उनके राज्य क्षेत्र का गलत युग्म कौन सा है। फर्स्ट ऑप्शन है शेषाचलम पहाड़ियाँ आंध्र प्रदेश में। सेकेंड ऑप्शन है कोल्ड डेजर्ट हिमाचल प्रदेश में। थर्ड ऑप्शन है नोकरेक मेघालय में। फोर्थ ऑप्शन है अगस्त्य मलाई बायोस्फीयर रिजर्व सिक्किम में। तो इसमें से गलत युग्म बताना है, तो गलत युग्म है अगस्त्य मलाई बायोस्फीयर रिजर्व जो है कि सिक्किम में नहीं है, ये केरल तथा तमिलनाडु में है, ये फोर्थ ऑप्शन सही है। देखिए ये सारे में जो है ना कि आपको बस ऐसे नहीं याद करना है, ये एक एक जो है जैसे शेषाचलम पहाड़ियाँ आंध्र प्रदेश में, तो ये सारे जो भी मतलब इस टाइप के क्वेश्चन है ना, तो उनको एक एक करके अच्छे से मतलब याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से अंतिम मौर्य सम्राट कौन था। फर्स्ट ऑप्शन है देववर्मा। सेकेंड ऑप्शन है बृहद्रथ। थर्ड ऑप्शन है दशरथ। फोर्थ ऑप्शन है कुणाल। तो ये मौर्य सम्राट कौन था, ये अंतिम मौर्य सम्राट, तो ये था आपका अंतिम मौर्य सम्राट जो है कि बृहद्रथ था, ये सेकेंड ऑप्शन सही है। देखिए ये पुराणों तथा अगर देखा जाए पुराणों को और बाणभट्ट द्वारा जो लिखी है हर्षचरिता, तो इनसे ये पता चलता है कि अंतिम मौर्य साम्राज्य जो है कि सम्राट जो है कि बृहद्रथ था, जिसकी हत्या किसने की थी, उसके ही सेनापति ने, जैसे ये क्या बोलते हैं पुष्यमित्र
शुंग ने मतलब धोखा से किया था और शुंग वंश की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अजंता के अतिरिक्त समकालीन चित्रकला और कहाँ अंकित है? फर्स्ट ऑप्शन है भीतरगांव, सेकेंड ऑप्शन है एलोरा, थर्ड ऑप्शन है बाघ, फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कहीं नहीं। तो अजंता के अतिरिक्त समकालीन चित्रकला कौन सा मतलब अंकित है, कहाँ पे अंकित है? तो ये है बाघ, ये जो है कि थर्ड ऑप्शन सही है। देखिए ये अजंता या बाघ जो है ना, ये दोनों गुप्तकालीन गुफा की चित्र हैं और भीतरगांव की गुफा चित्र जो है कि गुप्तकालीन, ये भी गुप्तकालीन भी है, लेकिन जबकि एलोरा जो है कि राष्ट्रकूटकालीन की है। और इन चारों में अजंता और बाघ जो है कि दोनों की चित्रकारी समकालीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गुप्त काल में मिहिर कुल कौन थे? फर्स्ट ऑप्शन है गुर्जर, सेकेंड ऑप्शन है कुषाण, थर्ड ऑप्शन है शक, फोर्थ ऑप्शन है हूण। तो गुप्त काल में मिहिर कुल जो है कि कौन थे? तो ये थे हूण, ये फोर्थ ऑप्शन सही है। देखिए ये मिहिर कुल जो है ना कि भारत में हूण शासक था, ठीक है। ये जो है कि तोरामन का पुत्र था और तोरामन भारत में जो है कि हूण शासन का संस्थापक भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में मंदिरों का निर्माण किस काल से प्रारंभ हुआ? फर्स्ट ऑप्शन है गुप्त काल, सेकेंड ऑप्शन है वर्धन काल, थर्ड ऑप्शन है राजपूत काल और फोर्थ ऑप्शन है कुषाण काल। तो ये जो है कि मंदिरों का निर्माण किस काल से प्रारंभ हुआ? तो ये प्रारंभ हुआ आपका गुप्त काल में, ये जो है कि फोर्थ ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिंधु सभ्यता के किस स्थल से घोड़े के अवशेष प्राप्त हुए हैं? फर्स्ट ऑप्शन है रोपड़, सेकेंड ऑप्शन है कालीबंगा, थर्ड ऑप्शन है सुरकोटदा, फोर्थ ऑप्शन है लोथल। तो ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि सिंधु सभ्यता में किस स्थल से घोड़े के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो ये प्राप्त हुए हैं आपके सुरकोटदा से, ये घोड़े के अवशेष प्राप्त हुए हैं, ये जो है कि थर्ड ऑप्शन सही है। देखिए ये जो है ना कि गुजरात के कच्छ जिले के, ये जो है कि आदेसर से लगभग 12 किलोमीटर उत्तर पूर्व में स्थित है और यह एक जो है कि हड़प्पाई स्थल है। और सुरकोटदा है, मतलब ये हड़प्पाई स्थल जो है कि सुरकोटदा है। देखिए इसका जो है ना कि अगर देखा जाए तो एक मिनट, हाँ ये रोपड़ जो है कि रोपड़ को देखिए, रोपड़ जो है कि कहाँ पे है? ये जो है कि आपका पंजाब में है, ये जो है कि, और इसकी खोज किसने किया था? ये यज्ञदत्त शर्मा ने किया था। कालीबंगा, कालीबंगा ये कहाँ पड़ता है? हनुमानगढ़ में, राजस्थान में पड़ता है। और इसकी जो है कि खोज किसने किया था? अमलानंद घोष और ब्रजवासी लाल ने किया था। देखिए लोथल, ये जो लोथल जो है कि ये भी गुजरात में है और इसकी खोज किसने किया था? रंगनाथ राव ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में हूणों की सत्ता की स्थापना किसके नेतृत्व में हुई थी? फर्स्ट ऑप्शन है दंती दुर्ग, सेकेंड ऑप्शन है मिहिर कुल, थर्ड ऑप्शन है तोरमाड़, फोर्थ ऑप्शन है शाल। तो भारत में हूणों की सत्ता की स्थापना जो है कि ये तोरमाड़ के नेतृत्व में हुई थी, ये थर्ड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ताम्रपाषाण मालवा संस्कृति के अवशेष निम्न में से कहाँ प्राप्त हुए? फर्स्ट ऑप्शन है भीमबेटका और मंदसौर, सेकेंड ऑप्शन है नौदाटोली और माहेश्वर, थर्ड ऑप्शन है अहाड़ और गिलुंड, फोर्थ ऑप्शन है सतना और रीवा। तो ये ताम्रपाषाण मालवा संस्कृति के अवशेष निम्न में से कहाँ से प्राप्त हुए? तो ये प्राप्त हुए आपका अहाड़ और गिलुंड, ये जो है कि थर्ड ऑप्शन सही है, यहाँ से प्राप्त हुए। देखिए भारत में ना ताम्रपाषाण अवस्था के मुख्य क्षेत्र जो है कि दक्षिण पूर्वी राजस्थान है, मध्य प्रदेश के पश्चिमी भाग है, महाराष्ट्र तथा दक्षिण पूर्वी भारत में है, ठीक है। और दक्षिणी पूर्वी में ही राजस्थान के ये क्या बोलते हैं ये जो है कि बनास घाटी में स्थित है, ये जो है कि अहाड़ और गिलुंड, ये जो है कि कहाँ पे अवस्थित है? ये बनास घाटी में स्थित है, ये दक्षिणी पूर्वी राजस्थान के बनास घाटी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मुहरों के अतिरिक्त हड़प्पा सभ्यता की लिपि के नमूने प्राप्त हुए? फर्स्ट ऑप्शन है मृदभांडों पर, सेकेंड ऑप्शन है ईंटों पर, थर्ड ऑप्शन है मृण मूर्तियों पर, फोर्थ ऑप्शन है मनकों पर। तो ये मुहरों के अतिरिक्त हड़प्पा सभ्यता की लिपि के नमूने कहाँ प्राप्त हुए? देखिए पहली तो मुहरों पे प्राप्त हुए,
दूसरा जो है कि मृत भांडों पे प्राप्त हुए, ये फर्स्ट ऑप्शन सही है। देखिए ये जो है ना कि ये लिपि जो है ना कि अभी तक जो है कि पढ़ी नहीं जा सकी, ठीक है। ये पहले मोहरों पे फिर मृत भांडों पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बागेजकाई अभिलेख में किन वैदिक देवताओं का उल्लेख मिलता है? फर्स्ट ऑप्शन है इंद्र, अग्नि, रुद्र, सोम। सेकेंड ऑप्शन है इंद्र, नसत्य, मित्र, वरुण। थर्ड ऑप्शन है इंद्र, वरुण, अग्नि, सोम। फोर्थ ऑप्शन है इंद्र, सूर्य, पूषा, नसत्य। तो ये बागेजकोई अभिलेख में ना किन वैदिक देवताओं का उल्लेख मिलता है? तो ये मिलता है आपका इंद्र, नसत्य, मित्र और वरुण। ये दूसरा ऑप्शन सही है। देखिए ये बागेजकोई जो है ना कि नामक स्थान कहाँ है, ये अभिलेख कहाँ पे है? तो ये मध्य एशिया में है, ठीक है। यहाँ से यहाँ पे जो है ना कि लगभग जो बागेजकोई स्थान है, यहाँ से लगभग 14 वर्ष ईसा पूर्व एक अभिलेख मिला जिसमें जो है कि इंद्र, मित्र, वरुण और नसत्य ये वैदिक देवताओं के नामों का उल्लेख मिला। देखिए अभिलेख क्या होता है? अभिलेख जो है ना कि एक पत्थर या धातु जैसी कोई कठोर सतहों पर उत्कीर्ण किया गया होता है और कुछ न कुछ लिखा गया होता है और इसी लिखी गई सामग्री को अभिलेख कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में तिथि युक्त सिक्कों का प्रारंभ किसने किया था? फर्स्ट ऑप्शन है रुद्रसेन प्रथम। सेकेंड ऑप्शन है रुद्रदामन। थर्ड ऑप्शन है रुद्रसिंह प्रथम। फोर्थ ऑप्शन है स्कंदगुप्त। तो भारत में तिथि युक्त सिक्कों का आरंभ किसने किया था? तो ये किया था आपका रुद्रदामन ने। देखिए भारत में ना सबसे पहले संस्कृत भाषा में तिथि लेख युक्त सिक्के जारी करने का श्रेय जो है कि रुद्रदामन को ही दिया जाता है। ये जो है कि सेकेंड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस अधिनियम के अंतर्गत बंगाल के प्रशासनिक कार्यों के लिए एक पृथक लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति की गई? फर्स्ट ऑप्शन है 1853 का चार्टर अधिनियम। सेकेंड ऑप्शन है 1833 का चार्टर अधिनियम। थर्ड ऑप्शन है भारत शासन अधिनियम 1858। फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो ये जो है कि बंगाल के प्रशासनिक कार्यों के लिए एक पृथक लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति किया गया, ये किसके तहत? ये जो कि 1853 का चार्टर अधिनियम के तहत। ये फर्स्ट ऑप्शन सही है। देखिए इसमें और भी चीज़ें बोली गई थी। इस अधिनियम में ना जो कि विधायी कार्यों को प्रशासनिक कार्यों से पृथक करने की भी व्यवस्था की गई थी और भारत के लिए एक अलग 12 सदस्यीय विधान परिषद की भी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था, यह कथन किसका है? फर्स्ट ऑप्शन है N.A. पालकीवाला। सेकेंड ऑप्शन है ग्रीनविल ऑस्टिन। थर्ड ऑप्शन है डॉक्टर B.R. अम्बेडकर। फोर्थ ऑप्शन है K.M. मुंशी। तो ये संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था, यह कथन जो है कि आपका ये ग्रीनविल ऑस्टिन का है। ये सेकेंड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गलत युग्म पहचानिए। फर्स्ट ऑप्शन है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान से। मूल कर्तव्य कहाँ से लिया गया है? पूर्व सोवियत संघ से। स्वतंत्रता कहाँ से लिया गया है? ये फ्रांस से। और मूल अधिकार कहाँ से लिया गया है? कनाडा से। तो इसमें गलत युग्म पहचानना है। तो ये जो है कि फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड तो सही है, लेकिन फोर्थ ऑप्शन ये गलत है। मूल अधिकार कहाँ से लिया गया है? तो ये लिया गया है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका से। तो चलिए आप लोग बताइए कितने मूल अधिकार हैं और किस भाग में रखा गया है मूल अधिकार को, और मूल अधिकार हमारे किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है? फर्स्ट ऑप्शन है अनुच्छेद 148। सेकेंड ऑप्शन है अनुच्छेद 156। थर्ड ऑप्शन है अनुच्छेद 155। फोर्थ ऑप्शन है अनुच्छेद 152। तो किस अनुच्छेद के अंतर्गत जो है कि राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है? तो ये करता है 155 अनुच्छेद के तहत। ये थर्ड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना किसकी अनुशंसा पर की गई? फर्स्ट ऑप्शन है संथानम समिति। सेकेंड ऑप्शन है राव समिति। थर्ड ऑप्शन है महावीर त्यागी समिति। फोर्थ ऑप्शन है मेहता समिति। तो ये केंद्रीय सतर्कता आयोग मतलब CBC, ये जो है कि किसकी अनुशंसा पर की गई थी? तो ये संथानम समिति की सिफारिश पे की गई थी। ये फर्स्ट ऑप्शन सही है। देखिए ये केंद्रीय सतर्कता आयोग जो है ना कि CBC, ये सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, ये जो है ना कि भारत सरकार के विभिन्न विभागों में कर्मचारी और अधिकारियों के संबंधित जो भी भ्रष्टाचार होते हैं उन्हें नियंत्रण करने वाली ये सर्वोच्च संस्था है। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी
1964 में, ठीक है। 1964 में ये संथामन समिति के सिफारिश पे किया गया था और इसका मुख्यालय कहाँ पे, दिल्ली में। तो चलिए आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए दीजिए कि आज के डेट में सीवीसी कौन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया? फर्स्ट ऑप्शन है 42वां संविधान संशोधन 1976, सेकेंड ऑप्शन है 61वां संविधान संशोधन 1988, थर्ड ऑप्शन है 38वां संविधान संशोधन 1975, फोर्थ ऑप्शन है 44वां संविधान संशोधन 1978। तो मताधिकार मतलब वोट देने की आयु जो है कि 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया। कौन से संविधान संशोधन में? तो ये 61वां संविधान संशोधन जो कि 1988 में हुआ था, तो उसमें ये कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान की 6ठी अनुसूची में किन राज्यों के जनजातीय क्षेत्र के प्रशासन संबंधी उल्लेख किया गया है? फर्स्ट ऑप्शन है मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, सेकेंड ऑप्शन है मेघालय, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, थर्ड ऑप्शन है मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, फोर्थ ऑप्शन है असम, मेघालय, त्रिपुरा। तो ये जो है कि किन किन क्षेत्रों के संबंधी है? तो ये है आपका मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, ये फर्स्ट ऑप्शन सही है, ठीक है। तो चलिए आप लोग बताइए कि हमारे संविधान में कितनी अनुसूचियाँ हैं और जब संविधान को गठित किया गया था तो उस टाइम पे कितनी अनुसूचियाँ थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद का व्यवहार में क्रियान्वयन अब तक कभी नहीं हुआ? फर्स्ट ऑप्शन है अनुच्छेद 356, सेकेंड ऑप्शन है अनुच्छेद 357, थर्ड ऑप्शन है अनुच्छेद 358, फोर्थ ऑप्शन है अनुच्छेद 360। तो किसमें अभी तक क्रियान्वयन नहीं किया गया है? तो ये है आपका अनुच्छेद 360, ये फोर्थ ऑप्शन सही है। देखिए कल ये क्वेश्चन पूछा गया था कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल डॉक्यूमेंट सेल एड्रेस क्या होता है? तो ये पहले रो फिर कॉलम का नाम, या पहले कॉलम फिर रो का नाम, या कॉलम का नाम या फिर रो का नाम? तो ये होता है ये सेकंड ऑप्शन, ये सही है, पहले कॉलम फिर रो का नाम होता है। चलिए आज का क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि आज का क्वेश्चन क्या है। आज के क्वेश्चन ये है कि भारत में राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? फर्स्ट ऑप्शन है 6 अगस्त 1952, सेकेंड ऑप्शन है 6 अगस्त 1951, थर्ड ऑप्शन है 15 अगस्त 1953 और फोर्थ ऑप्शन है 15 अगस्त 1950। तो ये आप लोग जो है कि कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि भारत में राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन जो है कि कब किया गया था। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।